अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का मेरा टॉपिक है बिज़नेस लैंडलाइन फ़ोन सर्विसेज द अल्टीमेट गाइड। बिज़नेस लैंडलाइन फ़ोन सर्विसेज के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिले। चलें अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिज़नेस है लैंडलाइन फ़ोन सर्विस लेट्स यू मेक एंड रिसीव कॉल्स even if your power goes out. It provides one or more lines and standard features such as caller ID, call waiting and call forwarding. Although voice over internet protocol VoIP services receive plenty of attention, business landlines still play a vital role in communications due to their reliability regardless of weather conditions and internet access. नेक्स्ट है बिजनेस लैंडलाइन फ़ोन सिस्टम सर्विस प्रोवाइडर्स। तो जो सिस्टम प्रोवाइड करते हैं उनके बारे में बताया गया है। सबसे पहला है AT&T। द प्रोवाइडर ऑफर पैकेजेस with unlimited local and nationwide calling, call waiting and voicemail. Price start at $40 per line per month depending on your location. तो इसकी प्राइस और जितने भी मतलब पैकेजेस वगैरह हैं वो सब बताए गए हैं इधर। सबके पैकेजेस और उनकी प्राइसिंग इधर बताई गई है, आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है वेरिजोन्स प्रिफर्ड वॉइस सर्विस स्टार्ट्स एट $59 per month for a primary line. You can add up to 5 lines for $20 each. Third है Spectrum offers bundled plans starting at $14.99 per line per month that includes readable voicemail and call forwarding. The plans also support unmetered nationwide calling and calls to Canada, Mexico, Puerto Rico, Guam, VS, Virgin Islands, Northern Mariana Island and American Samoa. नेक्स्ट है सेंचुरी लिंक। इसके बारे में भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन इधर प्रोवाइड की गई, आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद है कॉक्स कम्युनिकेशंस, इसका भी आप पढ़ सकते हैं, ये भी पढ़ सकते हैं, फ़ीचर्स भी बताए गए हैं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।